जी अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज हमारे पास मौजूद है सैमवे सिरप जो कि कफ के लिए इस्तेमाल किया जाता है, खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसको जो है कौन सी खांसी के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, उसकी कंपनी का नाम जो है मैं आपको बताता चलूँ। सामी कंपनी की तरफ से ये जो है सिरप प्रेजेंटेड है। सामी कंपनी ने ये सिरप बनाया है और आप इसको जो है बलगम वाली खांसी और तो खुशक खांसी दोनों के लिए जो है यूज़ कर सकती हैं। ये जो है एक मल्टीनेशनल सिरप है तो इजीली इसको यूज़ किया जा सकता है। कोई इसमें जो है परेशानी की बात नहीं है। इसकी पैकिंग भी जो है इंतहाई खूबसूरत और दिलकश पैकिंग में अवेलेबल होता है। आप अगर यूज़ करना चाहें तो बच्चों को भी जो है यूज़ करवा सकते हैं।